हाय। आज हम लोग बर्ड्स को कुछ फ्री करने वाले हैं। ये बर्ड्स रॉबिन बर्ड्स। कहाँ से आए पता नहीं, लेकिन ये उड़ते कि नहीं हमको टेस्ट करना है। और ये उड़ा। ही इज फ्लाइंग। It's flying. He's not a baby. ये इसको भी उड़ाओ ये उसको। देखो वापिस आया। दिख रहा है? हाँ हाँ दिख रहा है। नेक्स्ट। लिटिल रॉबिन फ्लाइंग के लिए तैयार। उड़ान भरने के लिए ये तैयार। भी उड़ गया। ये लड़खड़ाया, ऊपर नीचे हुआ। बट ही इज फ्लाइंग। ये खतरनाक उड़ रहा है।